नमस्कार, आप जो रहा न्यूज 18 गुजराती, हूँ छू आपनी साथे प्रति। समाचार सुपरफास्ट की शुरुआत पहला महत्वना समाचार पर नजर। अमदावाद में कमिश्नरे अधिकारियों ओधड़ो लीधो छे। रोड रस्ता की कामगिरी थी कमिश्नरे नाराजगी व्यक्त करी छे। एम थेना रस्ते रिव्यू बैठक में अधिकारियों की झाटकणी काढ़ी, रोड रस्ता की कामगिरी योग्य केम नहीं थती जणाव्युं छे। वाइब्रंट समिट पहला रोड नो सवार काम करो, रोड रस्ता में रहेला सेंट्रल डिवाइडर योग्य नथी अने डिवाइडर माटे कलरना योग्य एसओपी पण होवा जोईए जेवुं तेमणे जणाव्युं छे। रोड रस्ता की कामगिरी थी कमिश्नर नाराज थया छे। जे रिव्यू बैठक मळी हती तेमां कमिश्नरे अधिकारियों नो उधड़ो लीधो छे। जानकारी साथे संवाददाता प्रणव जोड़ाई गया छे। प्रणव, रोड रस्ता ने लईने कमिश्नर ने नाराजगी व्यक्त करी छे, तेमणे शुं जानकारी आवी छे? चोक्कस मानी सकते, अगाउ पण जे राज्यना मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले पण नाराजगी व्यक्त करी हती। जे एएमसी ना जे सत्ताधीशोनी कार्यशाळा हती नारणपुरा खाते, ते समय पण राज्यना मुख्यमंत्री कह्युं हतुं के रस्ताओ योग्य बनवा जोईए। त्यारे फरी एक वखत रिव्यू कमिटीनी बैठक जे एएमसी ना जे कमिश्नर छे एम थेनासनी अध्यक्षतामां मळी हती, तेमां पण तेओए तमाम जे अधिकारीओ छे, एडिशनल अधिकारीओ छे, तमाम लोकोने उजोड़ लीधो हतो अने स्पष्ट कह्युं हतुं के जे वाइब्रंट समिट नजीक आवी रही छे, विश्वना महानुभावो अमदावादनी मुलाकात आवना छे, तेम छतां पण हजु जो योग्य रोड रस्ता बन्या नथी, कोई योग्य डिझाइन नथी बनावामां आवी, कोई योग्य एसओपी नथी कोई रोड रस्ताओने लईने डिवाइडरने लईने, तो केम एसओपी नथी तैयार थती, केम योग्य रस्ताओ नथी बनता। अधिकारीओने झटकणी काढी हती, अधिकारीओने स्पष्ट सूचना आपी हती के वाइब्रंट समिट पहेला अमदावाद शहेरना एक पण रोड रस्ताओ छे तेमां खाडा न होवा जोईए, तमाम रस्ताओ छे ते योग्य होवा જોઈએ। અને અધિકારીઓને એ પણ સ્પષ્ટતા કરી હતી કે જે પણ અમદાવાદ શહેરના સેન્ટ્રલ ડિવાઇસ જે બનાવવામાં આવતી હોય છે તેમાં પણ યોગ્ય કલરની પસંદગી થવી જોઈએ। અનેક જગ્યાએ બ્લેક અને યલો કલર જોવા મળતા હોય છે, ક્યાંક અલગ અન્ય કલર જોવા મળતા હોય છે, તેમાં પણ એક યોગ્ય એસઓપી હોવી જોઈએ જેથી સામાન્ય નાગરિક જ્યારે પસાર થતો હોય છે રોડ રસ્તાઓ ઉપરથી તેની યોગ્ય રીતે તે પસાર થઈ શકે। પરંતુ અધિકારીઓને કરોડો રૂપિયાના ખર્ચે કેમ યોગ્ય રોડ નથી બનતા તે એક મોટો સવાલ છે। ત્યારે કમિશનરે તમામ અધિકારીઓ જાણકારી કાઢીને કહ્યું હતું કે આવનારા વાઇબ્રન્ટ સમિટ પહેલા અમદાવાદ શહેરના તમામ જે રોડ છે તે યોગ્ય હોવા જોઈએ। બિલકુલ પ્રણવ, આભાર આપનો જાણકારી આપવા માટે। તો આ રિવ્યુ બેઠકમાં કમિશનરે નારાજગી વ્યક્ત કરી છે અને અધિકારીઓનો ઉથડો લીધો છે। હવે નજર કરીશું સમાચાર સુપરફાસ્ટ પર। રાજકોટના ગોંડલમાં ફરી રાજકીય ખેંચતાણ, લેઉવા પટેલ સમાજ રીબડાના બેનર હેઠળ જયરાસી જૂથે બોલાવ્યું સંમેલન। પત્રિકામાં સહયોગ તરીકે ગણેશભાઈ ગોંડલનો લેખ, આમંત્રણ પત્રિકા વાયરલ થતા રાજકારણ ગરમાયું। સંમેલનની પત્રિકા વાયરલ થતા ગોંડલ શહેર કોંગ્રેસ પ્રમુખે જયરાસી સામે કર્યા આક્ષેપ, કહ્યું જયરાસી પોતાની સુરક્ષા નથી કરી શકતા, લેઉવા પાટીદારોની રક્ષા કઈ રીતે કરશે? રાજ્યના પૂર્વ મુખ્યમંત્રી વિજય રૂપાણીએ અંબાજીધામની મુલાકાત લીધી। વિજય રૂપાણીએ પરિવાર સાથે માં અંબાના દર્શન કર્યા। વિજય રૂપાણીએ પીએમ મોદી ત્રીજી વખત પીએમ બને તે અંગે પ્રાર્થના કરી। લોકસભા ચૂંટણીમાં સક્રિય થવાની વિજય રૂપાણીએ વ્યક્ત કરી ઈચ્છા, કહ્યું હાલ પંજાબ ચંદીગઢની અપાઈ છે જવાબદારી, જો જવાબદારી મળે તો ગુજરાતમાં કામ કરીશ, સૌરાષ્ટ્રમાં જવાબદારી નિભાવવા વ્યક્ત કરી ઈચ્છા। ગિરનાર આરોહણ અવરોહણ સ્પર્ધાના ઇનામી રકમમાં વધારો, રાજ્ય કક્ષાએ પ્રથમ આવનારને અપાશે 50,000 ઇનામ, રાષ્ટ્રીય કક્ષાએ પ્રથમ આવનારને અપાશે 1,00,000 રોકડ પુરસ્કાર। ચાર વિભાગમાં યોજાશે ગિરનાર આરોહણ અવરોહણ સ્પર્ધા। સિનિયર અને જુનિયર કેટેગરીમાં બહેનો અને ભાઈઓ લઈ શકે છે ભાગ। ભાઈઓ માટે 5,500 પગથિયા અને બહેનો માટે 2,200 પગથિયા સુધીની સ્પર્ધા। સાબરકાંઠાના બોઢુકા ગામે દીપડાએ મચાવી ધમાચકડી, 200થી વધુ લોકો દીપડાને પકડવા પહોંચ્યા, દીપડાએ દોડધામ કરતા લોકો ભાગ્યા, ફોરેસ્ટ વિભાગે દીપડાનું રેસ્ક્યુ કર્યું। નવસારીના રાનવેરી કલ્લામાં દીપડા માટે મુકાયેલું પાંજરું ચર્ચાનો વિષય બન્યો, વન વિભાગે અહીં બંધ પાંજરું મૂકી દેતા સ્થાનિકોમાં રોષ, 10 દિવસથી અહીં રખાયું બંધ પાંજરું, અધિકારીઓ પાંજરું મૂકી ખાનાપૂર્તિ કરતા હોવાનો લોકોનો આક્ષેપ। અરવલ્લીના મોડાસામાં સીએમ ભૂપેન્દ્ર પટેલે 275.75 કરોડના કાર્યોનું કર્યું ખાતમુહૂર્ત, ભૂમિપૂજન અને લોકાર્પણ, સરકારી ઇજનેરી કોલેજ ગ્રાઉન્ડમાં સમારંભનું આયોજન। અમદાવાદના વાયએમસીએમાં 29મા ઇન્ડિયન પ્લમ્બિંગ કોન્ફરન્સનું આયોજન, પાણી બચાવવાના સંદેશ સાથે શરૂ કરાયેલા કાર્યક્રમનું ઉદઘાટન સીએમના હસ્તે કરાયું, જગદીશ વિશ્વકર્મા ઉપસ્થિત રહ્યા।
रवि सीजन में अत्यार सुधी 40.77 लाख हेक्टर में रवि पाकनु वावेतर करायु 10.73 लाख हेक्टर में घऊनु वावेतर करायु गत वर्षनी सरखामणीए जीराना सारा भाव मळता वर्षे बमणु वावेतर चालू वर्षे राज्य में कुल 5.30 लाख हेक्टर विस्तार में जीरानु वावेतर कठोळना पाक में चणानु 5.64 लाख हेक्टर में वावेतर जयरे तेलीबिया पाक में राईनु 2.64 लाख हेक्टर विस्तार में वावेतर करायु सूरत बराशा में पीयूष धाराणी ने बार मारवाना मामले चार लोगों की धरपकड़ बराशा में रोंग साइड जनाराओं ने रोकना पीयूष ने केटलाक लोगों ने मार मार्यो हतो फरियाद आधारे पुलिस से करी चार लोगों की धरपकड़ अमदावाद में वेजिटेबल कुलचा में निकलो बंदो सिंधुभवन रोड पर एसबीआई ग्वालियाना कुलचा में बंदो निकलो ग्राहके कोर्पोरेशन में फरियाद नोधावी पंचमहाल में घोघंबा कंकोड़ा कोई में मौत मलाजू नजरवायो ज्ञातिवाद भेदभाव राखनारा लोग अटकावी महिला की अंतिम विधि गामना स्मशान में केटलाक लोग अंतिम विधि की मनाई करी कंकोड़ा कोई गाम की महिला प्रसूति 12 दिवस बाद निधन थयु अंतिम विधि अटकवाता मृतदेह ने 2 दिवस सुधी घर में राखवा फरज पड़ी 2 दिवस बाद परिजनों पोताना खेतर में कर महिला अंतिम संस्कार द्वारका की हरिपर प्राथमिक शाला में बाड़कों ने ज्ञान साथ गंमत करावतो वीडियो वायरल थयो रींगणा ओड़ो और रोटला बनावता होवानो वीडियो जेने शिक्षण मंत्री करी सराहना अमदावाद में बेसी गये रस्ता अंगे तंत्रे कामगीरी न करता स्थानिकोए कामगीरी करी श्रमदान करी गोता में आरएसएस कार्यकरोए कर्यो समस्या दूर करवानो प्रयास नवी ड्रेनेज चलावी नाख्या बाद वरसाद में बेसी गयो हतो रस्तो द्वारकाना भाणवतना अंबरडी गामे 23 वर्षीय युवक डेंग्यू कारण मौत थयु रवि चावड़ा ने भाणवतनी होस्पिटल थी जामनगर की जीजी होस्पिटल रेफर करायो जहां सारवार दरमियान मौत निपजू जेतपुर में भादर रेलवे पुल पर बे व्यक्तियों नीचे पटकाता एक मौत एक चाक्रस रेलवे ट्रैक पर चलता जता दरमियान ट्रेन आता बचवा नीचे पटकाया अनुमान बने परप्रांतीय कारखाना में मजूरी काम करता था एक इजाग्रस्त मजूर ने जेतपुर सरकारी होस्पिटल खसेड़ायो रेलवे पुलिस घटनास्थले थी मृतदेह पोस्टमार्टम माटे मोकली आप्यो छेल्ला 24 कलाक में देश में कोरोना थी 6 लोगोना मौत थया कर्नाटक में 2 पंजाब में 1 जारे केरल में 3 लोगोना मौत कुल एक्टिव केसेस संख्या 2669 पहुंची अमदावाद में एक सप्ताह में कोरोना ना 7 एक्टिव केस नोंधाया 7 में 5 विदेशी प्रवासी आया होवानो मालूम पड़ता तमाम ने होम आइसोलेशन में रखाया आरोग्य विभागे जीनोम सिक्वेंस बाटे मोकलिया शहर ना कुल 7 एक्टिव केस में 5 कोरोनाग्रस्त विदेश थी परत फर्या हता तमाम दर्दियों ना जीनोम सिक्वेंस निरीक्षण शुरू करायो ऑस्ट्रेलिया सिंगापोर और यूके की ट्रावल हिस्ट्री होवानो सामे आव्यो राज्य में कोरोना की दहशत पगले अमदावाद में आरोग्य विभाग एलर्ट मोड पर तमाम पीएसएस सेंटर पर तकेदारी राखवा सूचना अपाई कोरोनाग्रस्तों सैम्पल गांधीनगर परीक्षण मोकलाया कोरोना नवा वेरियंट ने लेने अमदावाद आरोग्य विभाग एक्शन मोड में आयु आरोग्य विभाग की सूचना बाद सिविल सर्च थी सिविल होस्पिटल में 56 वेंटिलेटर बेड तैयार कराया कोरोना अंगे शहरीजनों तकेदारी राखवा तबीबों की सलाह एएमसी संचालित एसयूपी में कोरोना माटे विशेष वोर्ड तैयार करायो जनरल और आईसीयू सहित कुल 80 बेड नो वोर्ड तैयार करायो 30 बेड पुरुष माटे 30 बेड महिला दर्दियों माटे रिजर्व रहेशे 20 बेड साथ आईसीयू पण सज्ज कराया राज्य में फरी कोरोनाए दस्तक दीधी गांधीनगर में कोरोना 2 नवा केस नोंधाता तंत्र एलर्ट थयु दक्षिण भारत में प्रवासी थी आवेली 2 महिलाओं कोरोना संक्रमित थी आरोग्य विभाग की टीमे वर्कशॉप नु आयोजन कर्यु भारत में JN.1 वेरियंट नो प्रथम केस नोधाता तंत्र सतर्क थयु सिविल स्मीमेर और पीएससी प्लांट पर मॉकड्रिल योजना 193 होस्पिटल में ले रही है महिती आरटीपीसीआर परीक्षणों सहित अन्य परीक्षणों की खातरी में सलाह आपी गांधीनगर अमदावाद बाद मेहसणा में कोरोना पग पसारो दिव्यासण गा केरल की परत फरेला परिवार 2 सभ्य कोरोना टेस्ट मब्या सैम्पल ने गांधीनगर परीक्षण मोकली दर्दियों ने होम आइसोलेट कर कोरोना नवा वेरियंट सामे गुजरात में तकेदारी गुजरात में कोरोना 13 केस नोंधाया आरोग्य मंत्री कहु कि कोरोना नवा वेरियंट थी मृत्यु प्रमाण खूब ओछू है डर और चिंता नहीं पर सावचेती राखवा अपील करी देश में कोरोना नवा वेरियंट ने लेने केन्द्र आरोग्य मंत्री योजी बैठक दिल्ली निर्माण भवन स्वास्थ्य मंत्रालय में मिली बैठक राज्य आरोग्य मंत्री साथ वर्चुअली बैठक कर नवा कोरोना वेरियंट मुद्दे स्थिति की समीक्षा की कोरोना नवा वेरियंट ने लेने सूरत सिविल होस्पिटल तंत्र एलर्ट होस्पिटल तरफ की गाइडलाइन जाहिर कराई होस्पिटल तरफ
गाइडलाइन जाहिर करवामां आवी। बेड सहित स्टेम सेल बिल्डिंग में नवा वोर्ड शुरू करवानी पण तैयारी कराई। कोरोना नवा वेरियंट ने लईने वडोदरा आरोग्य विभाग एक्शन मोड में आव्यू। आरोग्य विभाग की सूचना बाद सयाजी होस्पिटल सज्ज थयु। ऑक्सिजन सहित सुविधाओं साथ 26 बेड तैयार कराया। ऑक्सिजन की वधु जरूरियात उभी थशे तो प्लांट शुरू कराशे। कोरोना नवा वेरियंट ने लईने आरोग्य विभाग सतर्क। जेतपुर में कोरोना की संभवित असर ने लईने मॉकड्रिल योजाई। जेतपुर होस्पिटल में 22 ऑक्सिजन बेड, 8 वेंटिलेटर, आरटीपीसीआर सहित वोर्ड निरीक्षण करायू। दाहोद में कोरोना की परिस्थिति ने पहुंची वळवा माटे आरोग्य विभाग सज्ज। जायडस होस्पिटल खाते ऑक्सिजन प्लांट सहित सुविधा उपलब्ध। तमाम स्टाफ और डॉक्टर कोविड 19.1 सब वेरियंट सामे लड़वा सज्ज छे। कोरोना केस सामे आवता तंत्र एलर्ट। जम्मू काश्मीर की होस्पिटल में कोविड वोर्ड तैयार। कोरोना सामे सतर्क रहेवा लोकोने कराई रही छे अपील। दाहोदना टूकी बजू गाम सफेद पत्थर भरेलो ट्रक और जीसीबी मशीन झड़पायू। खनन माफियाओ अंगे बातमी मळता गरबाड़ा पुलिसे कार्यवाही करी। समग्र मामले खाण खनिज विभाग ने जानकारी अपाई। वलसाडना उमरगामना संचार नजीक माताए 11 वर्षनी पुत्री साथे लगावी मौतनी छलांग। बंनेने बचाववा माटे पतिए पण छलांग लगावी। पिलर पर अटकी जता पतिनो बचाव थयो। तरवैया अने फायर विभागनी टीमे माता पुत्रीना मृतदेह शोध्या। बनासकांठाना टीसा थराज रोड पर पलटी ट्रक। अकस्मात सर्जाता लोग एकत्र थया। ट्रक पलटी जता ट्रक मालिक ने मोटू नुकसान थयु। सदनसीबे अकस्मात में जानहानि नहीं। राजकोट में सीबीए बे ऑपरेटरो ने त्या दरोड़ा पाड्या छे। शेरबजार में टेप्सा नामे सट्टो रमाता होवानी माहितीना आधारे तपास करवामां आवी। हर्ष रावल नामना व्यक्ति ने अटकायत कराई। नियत करेला कंपनीना शेर खरीदी करी बादमां वेचाण करता हता। नड़िया जीआईडीसी में नकली ताड़ी बनावती कंपनी नो पर्दाफाश। लाइसेंस विना आरोपी चलावतो हतो कंपनी। ताड़ी माटे हानिकारक क्लोरल हाइड्रेट पाउडर नो थतो हतो उपयोग। 9200 लीटर प्रवाही सहित 24,86,000 नो मुद्देमाल जप्त। महेसाणाना छतराल रोड पर पुलिसे अटकावी एटीएम में थई रहेली चोरी। पेट्रोलिंग समय एटीएम शटर बंद देखाता पुलिस ने गई शंका। सारण वगाड़ता फरार थया। एटीएम में चोरी करवा आवेला तस्करो। મહેસાણાની લાગણજ પોલીસે 3 વર્ષ દરમિયાન ઝડપાયેલા દારૂનો જથ્થો નાશ કર્યો। ખુલ્લી જગ્યામાં 13,000 જેટલી વિદેશી દારૂની બોટલો પર રોલર ફેરવી દેવાયું। 3 વર્ષ દરમિયાન 34 લાખની કિંમતનો વિદેશી દારૂ ઝડપાયો। મહેસાણાના ઇદલાની પ્રાથમિક શાળામાં શ્રમિકે કર્યો આપઘાત। શ્રમિકે શાળામાં નાલોની દોરીથી ટૂંપો ખાઈને જીવન ટૂંકાવ્યું। મૃતક શ્રમિક શાળાના પ્રાર્થના શેડમાં કરતો હતો ફળિયા કામ। बनासकांठा डीसा में व्याजकरो अखाराणी खेडूते आपघात करो। खेडूते आपघात करता पहला छोड़ी सुसाइड नोट। व्याजकोर मुकुंद मेहताए त्रास आप उल्लेख। पुलिस समग्र मामले तपास शुरू कर। जेतपुर में दंपति पर हुमलो। पड़ोश में रहता 4 लोग झगड़ो करता पड़ोशी समझावा जता दंपति पर 4 लोग धोखा ने पाई पड़े हुमलो कर्यो। वडोदरा डबका गाम में रिवॉल्वर और 6 कारतूस साथ एक व्यक्ति की धरपकड़। 25,000 की कीमत की रिवॉल्वर जप्त कराई। वडु पुलिस आर्म्स एक्ट हेठ गुनो दाखिल कर। वडोदरा निजामपुर की साई कंसल्टन्सी संचालक पिता पुत्र सामे फरियाद नोधाई। वधु 5 फरियाद नोधाई। 24 कलाक में पिता पुत्र सामे 24,10,000 की ठगा की फरियाद नोधाई। पिता पुत्र हाल जेल में। अगाऊ पुलिस करी थी 2200 पेज की चार्जशीट। वडोदरा में पीसीबीए बुटलेगर ने झड़पी पाड़ो। राजस्थान से गुजरात में दारू आप बुटलेगर झड़पायो। अशोक विष्णु की पीसीबीए धरपकड़ करी। आरोपी विरुद्ध अनेक जगह नोधायेला विविध गुनाओ। महेसाणा की खानगी शाला में विद्यार्थियों पास जोखमी मजूरी कराया वीडियो वायरल थयो। चणतर माटेनी ईंटो विद्यार्थियों पास उपाड़वानो वीडियो वायरल थयो। ईंटो लई छात्रों ढाबा पर चढ़ता होवानो वीडियो वायरल। अमदावाद में कांग्रेस काउंसिलर नो एएमसी पर गंभीर आरोप। सॉलिड वेस्ट विभाग केन्ना खोली राखी। स्वच्छता मुद्दे गोमतीपुर में भगत सिंह हॉल पास दुकान सील करी। दिवाली में बोनस ओछू आपता केन्ना खोली राखी सील करायानो आक्षेप। राज्य में ठंडी चमकारो। पवन सुसवाटा साथ ठंडी चमकारो वध्यो। हवामान विभाग की आगामी 24 कलाक की आगाही। 24 कलाक बाद ठंडी जोर बढ़े। राज्यना केटलाक विस्तार में मावठानी आगाही। सौराष्ट्रना केटलाक विस्तार में पड़ी शके छे सामान्य वरसाद। द्वारका कच्छ अने पोरबंदर में सामान्य वरसाद पड़ी शके। हवामान विभागे व्यक्त करी आगाही। हवामान निष्णात मलाल पटेल की आगाही। 22-24 वच्चे मजबूत वेस्टर्न डिस्टर्बन्स आवशे। उत्तरीय पर्वतीय प्रदेशों में भारी हिमवर्षा की आगाही।
गाजवीज ने करार साथ फरी मावठू थई शके छे। उत्तर मध्य दक्षिण गुजरात दक्षिण सौराष्ट्र कच्छना केटलाक भागों में मावठानी आगाही। फेब्रुआरी महीनो पण आखो मावठावाळो रही शके। मावठा बाद राज्य में कातिल ठंडी की अंबालाल पटेले आगाही करी। 23 बाद गुजरात में गात्रो थीजवती ठंड पड़े। 29 डिसेम्बर बाद गुजरात में ठंड जोर पकड़े। उत्तर गुजरात में अंबालाल पटेली मोटी आगाही। 5 फेब्रुआरी उत्तरीय पर्वतीय प्रदेशों में भारी हिमवर्षा थशे। हिमवर्षा ने कारण लघुत्तम तापमान घटे। फेब्रुआरी की शुरुआत में गुजरात में कातिल ठंड पड़े। कच्छना भागों में कातिल ठंड चमकारो रहे। फागण महीना गुलाबी ठंड पड़वानी शक्यता। एप्रिल में गुजरात में भारी पवन फूंकाशे। 26 एप्रिल बाद साइक्लोन सक्रिय थई शके। 11 बाद दरिया में हलचल थवानी अंबालाल पटेले आगाही करी। अंबालाल पटेले नाताल पहला गुजरात में मोटा मावठानी आगाही करी। डिसेम्बर अंत सुधी वातावरण में पलटो आवशे। जान्युआरी महीना की शुरुआत में वेस्टर्न डिस्टर्बंस की आगाही। तमिलनाडु तिरुनेलवेली में पूर की हालाकी वधी। भारी वरसाद ने कारण पलई मकोटाई निशावाड़ा विस्तारों में पानी भराया। रस्ता पर पानी भराता वाहन चालकों ने हालाकी। तमिलनाडु थूथुकुड़ी शहर में जन्मबकार की स्थिति। पानी भराया आकाशीय दृश्य सामी आया। अनेक विस्तार पानी में जलमग्न थया। स्थानिकों पानी प्रवाह वच्चे रोजिंदा कामों करने मजबूर। सतत वरसाद ने कारण तमिलनाडु में चोमेर तबाही। भारतीय सेना की सराहनीय कामगी। पूर वच्चे फसाये लोगों युद्ध धोरणे रेस्क्यू कर पानी धसमसता प्रवाह वच्चे बाहर काढ़िया। तमिलनाडु में पड़ रहे अविरत वरसाद ने कारण थूथुकुड़ी 10 गामों अलग थया। छेल्ला 3 दिवसों अविरत वरसाद ने कारण नीचाणवाड़ा विस्तारों में पानी भराया तो एक पुल धसी पड़ता भारी हालाकी सर्जाई। तमिलनाडु थूथुकुड़ी में जन्मबकार एयरफोर्स MI-17 और ALH ध्रुव हेलिकॉप्टर राहत बचाव कामगी में जोड़ायु। हेलिकॉप्टर की मदद की लोगों सुधी पहुंचाड़ाई रही है जीवन जरूरियात वस्तुओं। तमिलनाडु तिरुनेलवेली थूथुकुड़ी हाईवे पर वरसादी पानी भराया। वरसादी पानी में अनेक वाहनों डूबिया। हाईवे पर पानी परिवर्ता भारी नुकसान। वाहन चालकों ने भारी हालाकी। तमिलनाडु में भारी वरसाद ने कारण स्थिति कफोड़ी बनी। भर शियाळे रौद्र स्वरूप वही रही है नदीओ। भारी वरसद ने कारण मणिमुथारो धोध में पानी प्रवाह तीव्र। वरसाद ने कारण तमिलनाडु थूथुकुड़ी में स्थिति वणसी। इंडियन एयरफोर्स जवानों की कामगिरी। गर्भवती महिला हेलिकॉप्टर की मदद से दिलधड़क रेस्क्यू करो। तमिलनाडु में वरसद ने कारण लोगों ने थी रही है हालाकी। थूथुकुड़ी ग्राम्य विस्तारों की स्थिति कफोड़ी। बोट की मदद से एनडीआरएफ की टीम सतत कर रही है रेस्क्यू की कामगिरी। तमिलनाडु वरसाद बाद नदियों में पूर की स्थिति। श्रीवेंकुटम विस्तार में रस्ताओ जलमग्न थया। सर्वत्र पाज पानी हो दृश्य सामने आया। तमिलनाडु में मेघराजाए सर्जी ताराजी। तिरुनेलवेली में हजू भरायेला है वरसाद पानी। अनेक घरों जड़े नदी में सवाया हो दृश्य सामने आया। जलबाबाकार जनजीवन प्रभावित। भारी वरसद ने कारण रामनाथपुरम जिला ग्राम्य विस्तारों में जलबाबाकार। नदियों पानी रस्ता पर वहता थया। पुलिस और फायर विभाग की टीम कर रही है रेस्क्यू की कामगी। पूर कारण लोगों ने थी रही है हालाकी। आ तरफ तिरुनेलवेली में मेघतांडव कारण तराजी सर्जाई। अनेक घरों संपूर्ण जलमग्न थया। अनेक लोग घर विहोणा थया। भर शियाळे घाबकीला वरसद ने कारण वधी लोगोनी समस्या। मेघतांडव बाद सामे आव्या ताराजी दृश्यों। तिरुनेलवेली में पुल क्षतिग्रस्त। भारी वरसद ने कारण पुल ऊपर वही रही है नदीओ। पानी तीव्र प्रवाह थी पुल ने नुकसान थयु। तमिलनाडु में मेघराजाए सवारी करता ताराजी सर्जाई। खेतरो जलमग्न थया। खेतर में पानी भराता पाक ने नुकसान थयु। शियाळा में खाबकीला वरसाद थी जगत नु तात नाराज। आ तरफ तमिलनाडु नारीवयूर गाम में जलबाबाकार की स्थिति। भारी वरसद ने कारण लोगों घरों में पानी भराया। समग्र गाम पीट में फेरवायो हो दृश्य सामने आया। कमोसमी वरसद सामे जनजीवन लाचार। काश्मीर में शियाळानो राजा गणाता 40 दिवस कला की शुरुआत। 21 डिसेम्बर थी 31 जानुआरी सुधी छेल्ला कला में सर्जाय छे ठंडी नो रेकॉर्ड। आ वर्षे छेल्ला कला पहला ज काश्मीर में ठंडी नो पारो घटाड्यो। गुलमर्ग तंगबर्ग टूंगर सहित अनेक विस्तारों में जलाशयों में बरफ जाम्यो। बरफ की चादर छवाता रस्ता लपसना बन्या। हजू बे तबक्का में अहीं लोकोने करवो पड़शे ठंडी नो सामनो। काश्मीर में ठंडी अनुभव माटे मोटी संख्या में आवी रह्या छे प्रवासी। नदियों में बरफ जामी जता जोवा उमटी रह्या छे प्रवासी। बरफ बनेली नदियों जोवा एक लहावो बन्यो।
काश्मीर में बर्फ वर्षा वच्चे प्रवासी की भीड़ बीजी तरफ अं वर्षा ने कारण अं नागरिकों ने थी रही है। हालांकि छेल्ला कला पहला ज लोगोए जीवन जरूरियाती वस्तुओं चोरीज कर। हिमवर्षा बाद गुलबर्ग में प्रवासी दसारो, पर्वतों पर स्कीइंग की मजा माणता दिखाया प्रवासी। बर्फ पछी प्रवासी माणी रहा है स्लेज की सवारी। उत्तराखंड में 12 डिसेम्बरे थे हिमवर्षा ने कारण पहाड़ों पर ठंडी में वधारो। ठंडी वधता शालाए जता बाळकोने परेशानी। राति समय तापमान -1 डिग्री पहुंचता लोग ने हालाकी। सतत ठंडी वधता लोकोना जनजीवन पर असर। तापमान में थता घटाड़ा ने कारण नदी नाळा थीज जवानी आरे। बपोरना तड़का में लोग ठंडी थी राहत मेळवे छे। राजधानी दिल्ली में गगड़ियों ठंडी नो पारो। वहली सवारे छवायु गाढ़ धुम्मस। विजिबिलिटी ऊंची थता वधी लोगों की समस्या। ठंडी वधता जनजीवन प्रभावित। उत्तर प्रदेश मेरठ में शीतलहर। सवार थी गाढ़ धुम्मस भर्यू वातावरण। धुम्मस कारण वाहन चालकों ने हालाकी। ठंडी थी बचवा लोगों तापड़ा सहारो लीधो। जम्मू काश्मीर गुलमर्ग में शीतलहर। पानी की पाइप में जाम्यो बरफ। पानी झरणाओ पर बरफ में फेरवाया। चारों बाजू बरफ की चादर छवाई। बरफ ने कारण जनजीवन प्रभावित। भरूच में 23 डिसेम्बरे योजाशे प्री वाइब्रंट समिट। केमिकल और पेट्रोकेमिकल अंगे कराशे एमओयू। केमिकल निकास में भारत 11मा स्थाने। गुजरात में थाय 35% केमिकल उत्पादन। 168 देशों में गुजरात में कराशे निकास। बनासकांठा में डीसा में किशोर ने मांस सुधी बांधी रखवा अंगे कराई कार्यवाही। 7 दिवस की सारवार बाद बाळक ने चाइल्ड होम में मोकलायो। किशोर छोड़ी जशे तेवा डर थी माताए सांकल थी मांस सुधी घर में बांधी राख्यो हतो। डीसा में पुलिस नु नकली आईडी कार्ड बतावी ठगाई करनार झड़पायो। छेल्ला घणा समय थी लोगों ने नकली पुलिस की ओळख आपीने धाक जमावतो हतो। आरोपी अत्यार सुधी में अनेक लोगों ने छेतर्या। आरोपी अशोक चौधरी 16 जगह पर ठगाई आचरी चुक्या खुल्यू। आरोपी विरोध चोरी और नकली पीएसआई बनी गयो। गुनो आचरतो होवानी फरियाद नोंधाई चुकी है। एटलू नहीं जेली हवा पण खाई चुक्या बहार आव्यो। बनासकांठा इकबालगढ़ में पहुंचू अक्षत कलश। ढोल नगारा साथ कलश नु भव्य स्वागत करायू। राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में अपायू आमंत्रण। राममय बन्यू इकबालगढ़।